नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संतोष अंबेकर और मैं हूँ नेचुरोपैथ यानी प्राकृतिक चिकित्सक। तो दोस्तों, आज हम देखेंगे कि जो मेरी बच्ची है तो उसको फीवर आया है और खांसी है और सर्दी है। तो आज हमें जो इम्यूनिटी किट है जिसमें हर्बल टी है और नस्से ड्रॉप है, तो उससे कैसे हम लोग घर पे ट्रीटमेंट करेंगे वो आज हम लोग देखेंगे। और आपको एक बात याद रखनी है, हम लोग को बुखार नेचुरली ट्रीट करना है। तो उसके लिए 2 से 3 दिन लग सकते हैं। तो हमें डरना नहीं है और जो ट्रीटमेंट है वो रेगुलरली करनी है, आपको स्किप कुछ भी नहीं करना है। तो आप ये वीडियो देखते रहिए पूरी, और वीडियो जो है वो थोड़ा भी स्किप मत कीजिए। अभी हम लोग बुखार चेक करते हैं। 1 मिनट के बाद में तो बुखार जो है वो अभी 100 से कम ही है, तो डरने की बात नहीं है। इसके बाद आपको नमक का पानी लेना है। और 3 पट्टियाँ लेनी है, 1, 2 और 3। एक पट्टी माथे पे रखनी है और जो दूसरी पट्टी है वो गले पे रखनी है। और एक पट्टी जो है वो पेट पे रखनी है, ये देखिए। ठीक है, तो इसी तरह आपको दिन में 3 से 4 बार करना है। ये जो इसे वेट पैक बोलते हैं। ठीक है, तो गीली पट्टी है ऐसी रखनी है माथे पे, गले पे और पेट पे। ठीक है, अभी ये जो 3 पट्टियां है, ये गर्म होने के बाद इसको बदली करते रहना है, ये आप याद रखिए। और बॉडी टेम्परेचर कम होने तक आपको ये करते रहना है। तो दोस्तों, अभी हम लोग देखते हैं जो हर्बल टी है, तो उससे हम लोग कैसे मेडिसिन बनाते हैं, हर्बल मेडिसिन। ठीक है, तो हमें क्या करना है, ये जो हर्बल टी है मॉडर्न नेचुरोपैथी की, ठीक है, तो उसका 1 चम्मच लेना है। ठीक है, उसके बाद में अदरक लेना है। उसके बाद में लहसुन लेना है, गार्लिक। उसके बाद में ये जैगरी है और हनी है, प्योर हनी लेना है। फिर इसको क्या करना है, इसको पूरा है ना, एक मिक्सचर बनाना है, इसकी पेस्ट बना के। ठीक है, और उसको चाट के जैसा यूज करना है। ओके, तो अभी मैं आपको इसका पूरा में जो मिश्रण है वो पेस्ट बना के आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो कुछ टाइम के बाद हम लोग मिलते हैं।
अब ये जो पेस्ट बनी है तो इसको खाना है। अभी इसे खाना है, थोड़ा थोड़ा चाट चाट के खाना है। और ये आपको ये दिन में 3 से 4 बार करना है। हाँ गेली गेली बंद कर बंद कर। हाँ? अरे यार, तो आपको ये दिन में 3-4 बार करना है, एक खाना है ऐसे बना के, थोड़ा थोड़ा खाना है। चाट चाट के खाना है, थोड़ा धीरे धीरे से खाना है। ठीक है, तो आपको ये जो अभी मेडिसिन बना है, हर्बल मेडिसिन, तो उसे आपको दिन में 3 से 4 बार लेना है। फिर इसके आगे देखते हैं हम लोग को क्या क्या करना है। अभी जो चाटन खाया है ना, जो अभी हम लोगों ने पेस्ट बनाया है, हर्बल टी, लहसुन, फिर अदरक और हनी, तो इसका जो पेस्ट बना है ना, तो उससे क्या होता है कि वो कफ जो है ना वो पतला होता है, और फिर वो खांसी के थ्रू वो बाहर निकलता है। तो अभी हम लोग ये स्टीम का बाफ लेने वाले हैं। तो आपको ये दिन में 3 से 4 बार करना है। जैसे आपको ठीक लगे आप उसको लीजिए। और आपका जो मुंह है वो भी खुला रख के उसका उसकी भाप है ना वो मुंह में लीजिए, और नाक के थ्रू भी लीजिए। ठीक है, फिर अभी जो लास्ट जो स्टेप है वो हमें अभी गार्गल करना है। जो नमक का पानी, हल्दी उसमें डाल के, हल्दी और नमक डाल के वो जो पानी है उससे गार्गल करना है। तो ये सारे आपको स्टेप्स करने हैं। और जो खाने में है वो सिर्फ राइस का जो पेज रहता है ना, मतलब जो हम लोग कांजी बोलते हैं, तो वो आपको खाने में देना है बच्चे को। और उसके साथ फल, जो सैलड है, फ्रूट है, वो सब देना है। ठीक है, पकाया हुआ खाना नहीं देना है जब तक पूरा बुखार कफ निकलता नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम लोग वो गार्गल का स्टेप जो है वो देखते हैं आखिरी। तो हमें थोड़ा गर्म पानी लेना है। ठीक है, ये थोड़ा गर्म पानी है, लुक ऑन वाटर। और इसमें नमक डालना है, और इसमें उसके बाद हल्दी डालनी है। ओके, अभी इसको ये मिक्सचर को गार्गल करना है।
तो ऐसे आपको दिन में 3 से 4 बार गार्गल करना है। दोस्तों ये जो नेचुरल तरीका है वो आपको थोड़ा लेंदी लगेगा इसमें, क्योंकि बहुत सारी जो क्रिया रहती है वो करनी पड़ती है हम लोग को, तो उससे आप परेशान मत होइए, क्योंकि मेडिसिन से अगर बचना है तो हम लोग को ये सब करना पड़ेगा, क्योंकि मेडिसिन का जो साइड इफेक्ट होता है वो लीवर किडनी पे होता है और वो आपको तुरंत नहीं समझ में आएगा, वो बाद में जब भी डायबिटीज़ ब्लड प्रेशर की बीमारियां होती है ना तभी वो समझ में आते हैं। ठीक है, तो आपको पेशेंस रखने हैं और आपके जो बच्चे को या जो भी बीमार है उसको आपको सपोर्ट करना है, उसको आपको हौसला देना है, धीरज से काम लेना है। ठीक है दोस्तों, तो आप ये सब ट्रीटमेंट है ना वो कीजिए, ये जो नस्के ड्रॉप है और जो हर्बल टी है। तो अभी हम लोग देखते हैं, एक्चुअली वो नस्के ड्रॉप का रह गया नाक में डालने का, तो अभी वो एक हम लोग देखते हैं, वो भी आपको डालना है रेगुलरली। दोस्तों अभी ये जो नस्के ड्रॉप है ना, तो उसे आपको यूज़ करना है। एक या दो ड्रॉप डालने हैं। और नाक को बंद करना है। ठीक है, और पूरा आराम करना है। तो आप दोस्तों ये कीजिए सारे जो मैंने अभी आपको ट्रीटमेंट बताया, और आप नेचुरली हेल्दी रहिए। टेक केयर, बाय बाय। इसमें थोड़ा हल्दी डालना है और देसी घी डालना है, और यही दिन में दोपहर को, इवनिंग को, रात को देना है। कंबल पे कंबल ओढ़ के सोना है, जिससे क्या हीट जनरेट हो तो पसीना आना चाहिए। ठीक है, जैसे ही पसीना आएगा तो टॉक्सिन बाहर निकलेंगे और थोड़ा बुखार से राहत मिलेगी। ठीक है, तो ये भी एक आपको ट्रीटमेंट करना है।